समझ आई? आपका कंप्रेसर जल जाए, कंप्रेसर कौन सा, तो पीछे काला सेक लगा होता है, आपका कंप्रेसर जल जाए, रिले जल जाए जो कंप्रेसर को रन कराती है, ओवरलोड जल जाए, थर्मोस्टेट स्विच जल जाए, लेकिन पीछे से पावर आ रही हो और आपके अंदर जो लगी हुई लाइट है वो ठीक हो, तो आपकी लाइट रोशन होगी, वो डेड सर्किट है, यानी मेन से उसको सप्लाई दी गई है। इस वजह से कोई भी चीज़ जल जाए तो आपकी लाइट रोशन रहेगी, शर्त ये कि लाइट ठीक हो। तो कस्टमर समझता है कि मैंने दरवाज़ा खोला है, अंदर लाइट रोशन है, तो इसका मतलब है मेरा फ्रिज चल रहा है, मेरा फ्रिज चल रहा है, मेरा डीफ्रीज़र चल रहा है। हालांकि ऐसा नहीं होता। समझ आई? आपने अपने पास साथ जल्दी है, पहले भी आपको मैंने कहा आपने अपने साथ सिर्फ गैस के इशू को जहन में नहीं रखना होता या कंप्रेसर के इशू को नहीं रखना होता, आपने अपने पास साथ सामान, मीटर, रिले, ओवरलोड, जो भी आपके कंपोनेंट से आगे आ रहे हैं सारे अपने साथ हमारे बैग में पहले ही मौजूद होते हैं। तो वहाँ पर आप पहुँच गए, आपने देखा है कंप्रेसर ही नहीं चल रहा, आपने उसे ऑन किया, कंप्रेसर ही रन नहीं है, कंप्रेसर ही नहीं चलता, कहाँ से कूलिंग करेगा? अब आप आ गए हैं कंप्रेसर पर। कंप्रेसर के 3 पॉइंट हैं आपके पास। एक पॉइंट कौन सा है? कॉमन है, एक स्टार्टिंग है, एक रनिंग है। ये पॉइंट कैसे बनते हैं ये पहले आपको कल परसों में बता चुका हूँ। साथ चीज याद रखना आपका काम है, याद रखना मेरा काम नहीं है। मोटर के अंदर 2 वाइंडिंग होती है, पहले मैंने बताया था, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग और दूसरी हमारे पास रनिंग वाइंडिंग। स्टार्टिंग वाइंडिंग की तार बारीक होती है, रनिंग वाइंडिंग की तार मोटी होती है, ये बताया जा चुका है, उधर मैंने समझाया भी था। ये दोनों पॉइंट जहाँ पर मिलते हैं ये कॉमन वाइंडिंग बन जाती है। ठीक है, अब आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने कंप्रेसर को चेक करना है कि आया ये कंप्रेसर क्या कहता है, ये कंप्रेसर की पोजीशन क्या है। आपने सबसे पहले अपने पास मौजूद जो कैलोमीटर है, कैलोमीटर को आपने ओम पर रखना है। ठीक है, मजम्मत पर रखना है। मीटर को अभी आप प्रैक्टिकल करेंगे, क्लियर हो जाएगी हर चीज़। लेकिन प्रैक्टिकल उस सूरत में पॉसिबल होता है जब आपके जहन में आइडियाज़ हो, मैंने काम कैसे करना है। जब आपको काम का तरीक़ेकार भी पता नहीं होगा तो आप काम नहीं कर सकते। आपने जाके पहले कंप्रेसर की शॉर्टेज चेक करनी, शॉर्ट तो नहीं है कंप्रेसर। शॉर्ट चेक करने के लिए भी आपको मैंने बताया कि एक तार कंप्रेसर के पहले तो आपने इंजीनियरिंग मेथड पर जाना है। इंजीनियरिंग मेथड क्या कहता है? इंजीनियरिंग मेथड कहता है कि जिस चीज़ के साथ आप मोटर को चेक कर रहे हैं, आया वो खुद मूसिल है कि नहीं है, वो खुद कंडक्टर है कि नहीं है। इसके लिए आपने मीटर की तार एक पॉइंट के साथ, दूसरे के साथ, आपकी लाइट जो है वो कंटिन्यूटी, आपकी सुई जो है वो कंटिन्यूटी दे रही है, राब्ता दे रही है, तो इसका मतलब है ये कंडक्टर है, ये मूसिल है। अगर नहीं दे रही तो आप क्या करें, इसके ऊपर लगी हुई अनेबल को यानी पेंट को आप उतारें या जंग उतारें फिर लगाएं। उतारा टेस्टर की मदद से, हमारे पास टेस्टर हर सूरत में मौजूद होता है। तो आपने इसके साथ टच की, इसके साथ टच की, तो आपकी सुई कंटिन्यूटी देना शुरू हो गई। ठीक है, इसका मतलब है ये कंडक्टर है। अब एक तार इसके एक पॉइंट के साथ और दूसरी तार कंप्रेसर के कॉमन के साथ लगा दें, किसी के साथ लगा दें। देखिए सुई स्केल पर हरकत तो नहीं करती, या आपका मीटर बीम तो नहीं देता। अगर बीम दे रहा है या सुई स्केल पर हरकत कर रही है, इसका मतलब है कंप्रेसर शॉर्ट, कंप्रेसर शॉर्ट हो गया है, यानी अंदर मोटर शॉर्ट हो गया है, जिसको न छेड़ने की ज़रूरत है न कुछ करने की ज़रूरत है, कंप्रेसर फारिग। कस्टमर को आप कंप्लेन करेंगे, जी ये कॉपी किसकी है? कस्टमर को बताएंगे सर आपके फ्रिज का, आपके डीप फ्रीज़र का, आपका वाटर कूलर जो भी यूनिट है, एसी है, सर ये कंप्रेसर की मोटर जल चुकी है, मोटर रिप्लेस होगी। ठीक है, मोटर रिपेयर नहीं होती, मोटर रिप्लेस होती है। रिपेयर हुई मोटर नहीं चलती, रिप्लेस, क्योंकि हमारे पास कंप्रेसर 24 आवर चलता है, तो रिपेयर हुई मोटर नहीं चलती। तो हमने मोटर को रिप्लेस करना होता है। मोटर आप रिप्लेस कर सकते हैं। एक इशू कि अगर कंप्रेसर का साइज 1/8 से नीचे है तो फिर आपकी रिप्लेसिंग नहीं होगी। 1/8 है, 1/8 से नीचे जा रहा है तो आपका पूरा कंप्रेसर चेंज होगा, नीचे मोटर नहीं मिलती। आप ऊपर वाले साइज़ों में मोटर मिल जाएगी, 1/8 से नीचे आपको मोटर नहीं मिलेगी, पूरे का पूरा कंप्रेसर आपको चेंज करना होगा। ऐसा ना कि उसको मोटर के पैसे दें और फिर फंस जाए, क्योंकि कस्टमर तो मत्थे लग जाता है, वो तो
कहते हैं तुम्हें ने ये कहा है। इस वजह से हर चीज़ जो हम फील्ड में, हमें 16-17 साल हो गए पाकिस्तान में काम करते हैं, फ़ॉरन भी इतना अर्सा में गुजार के, हम सारी चीज़ें कस्टमर की जो ज़ुबान आपने कर दी है उस पर रहना है आपने, आप उसे फेल नहीं सकते। नुकसान हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, कस्टमर के साथ आप अपनी ज़ुबान पर कायम रहेंगे। अगर आपने इधर उधर टमकटोलियाँ मारी तो आपकी मट्टी पलीत करके रख देगा। आपने यहाँ पर आपने उसे बता दिया कि इसकी मोटर रिप्लेस होगी, इतने चार्जेस होंगे। मार्केट में गए तो उन्होंने मार्केट वालों कहा कि इसकी मोटर ही नहीं मिलती, आपको कंप्रेसर रिप्लेस करना पड़ेगा, तो आपको रिप्लेस करना ही पड़ेगा, अपने पल्ले से करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें जहन में रखें। इस वजह से हर चीज़ हम आपको बता देते हैं, क्योंकि आपने यहाँ से निकल के फील्ड में जाना होता है या जहाँ भी जाएँ तो आपको पता हो कि इस साइज़ में और इससे नीचे अगर कोई कंप्रेसर में इशू आ गया है तो पूरा कंप्रेसर रिप्लेस होगा। अब यहाँ पर आपने चेक किया वो शॉर्ट है, ख़त्म हो गया। अगर वो शॉर्ट नहीं है, आपका जो मीटर है वो कंटिन्यूटी नहीं दे रहा बॉडी के साथ, इसका मतलब है कि कंप्रेसर मोटर शॉर्ट नहीं है। ठीक हो गया। फिर आपने तीनों पॉइंट के दरमियान रेजिस्टेंस लेनी है, मज़ामत लेनी है। आए ये मज़ामत दे रहा है, मज़ामत दे रहा है, तो इसका मतलब है इसकी मोटर ठीक लग रही है। अब आपने अगले स्टेप की तरफ जाना। ये कंप्रेसर था। अब इस कंप्रेसर को सबसे पहले आपने डायरेक्ट चलाना है। कल आपने इसके टर्मिनल मालूम किए थे कि आया इसका स्टार्टिंग कौन सा बनता है, इसका रनिंग पॉइंट कौन सा बनता है, इसका कॉमन कौन सा बनता है। क्लियर हो गया था, क्योंकि प्रैक्टिकल हम आपके हाथ में देते हैं, हम आपको इजी छोड़ते हैं, समझाना हमारा काम है, आगे काम करना न करना आपकी मर्जी है, क्योंकि एक बंदा काम ही नहीं करना चाहता, हम ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। आपको हम समझा देते हैं, फिर इसको अमली जमा पहनाना आपका काम है। अब एक तार अपने कंप्रेसर के कॉमन टर्मिनल के साथ लगा दी और दूसरी तार अपने कंप्रेसर के रनिंग टर्मिनल के साथ लगा दी। एक तार अपने कॉमन पर लगानी है, एक तार अपने रनिंग पर लगानी है। रनिंग और स्टार्टिंग को अपने मैक्सिमम 1 से 2 सेकंड या बहुत ज़्यादा कर जाए, गलती हो जाए तो 3 सेकंड तक, मिनट की बात नहीं कर रहा, 1 से 2 सेकंड आपने स्टार्टिंग वाइंडिंग को सर्किट में लाना है आपने, क्योंकि जब तक स्टार्टिंग वाइंडिंग आपकी सर्किट में नहीं आएगी मोटर नहीं चलेगी। और स्टार्टिंग वाइंडिंग हम ज़्यादा देर सर्किट में नहीं रख सकते, इसकी तार बारीक होती है, इसकी मज़ामत ज़्यादा होती है। अगर ये ज़्यादा देर सर्किट में रहेगी तो ये जल जाएगी, उसी टाइम फारिग हो जाएगी। सबसे पहले आपने किलोमीटर को, अपने एम्पेयर मीटर को अपने सर्किट में रखना है। एम्पेयर मीटर को अपने सर्किट में रखा, एक तार मेन से ली, इस रनिंग स्टार्टिंग के साथ लगाई, दूसरी तार आपने यहाँ से थोड़ी सी इसको नंगी करेंगे, इंसुलेशन उतारेंगे, इसके साथ टच दिया। जैसे ही आपने स्विच को ऑन किया, इस तार को आपने हटा देना, इस तार को आपने हटा देना है। देखिए कंप्रेसर क्या क्या कितने एम्पेयर ले रहा है, आपने इसे देखा वो नॉर्मल एम्पेयर ले रहा है। एक फ्रिज के जो नॉर्मल एम्पेयर होते हैं, छोटे से छोटा फ्रिज आपका चला जाता है 0.3, 0.4, 0.5 एम्पेयर, सिर्फ सबसे स्मॉल साइज। फिर एक जो नॉर्मल साइजेस हैं, ये जो हमारे पास घरों में इस्तेमाल होते हैं नॉर्मल साइज, ये चलते हैं 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, इस एम्पेयर पे चार है। 1.2 वोल्टेज अप डाउन हो जाए तो एक आधा पॉइंट अप डाउन हो सकता है, क्योंकि वोल्टेज के साथ इसका डिपेंड करता है। 1.3, 1.4, 1.3 एम्पेयर नॉर्मल ले रहे होंगे, आपने इसे चलाया तो वो ले रहा है एम्पेयर, 1 एम्पेयर ले रहा है या 1.5 एम्पेयर ले रहा है या 1.7 ले रहा है। इसका मतलब है कि कंप्रेसर में इशू नहीं है, किसी और चीज़ में इशू है। वो इशू कैसे आपने चेक करना है, वो इसके बाद आगे चीज़ें आ रही हैं बारी बारी, क्योंकि ज़्यादा खुराक हम आपको नहीं दे सकते, हमारी मजबूरी है, क्योंकि हम लोग तो फील्ड में काम करते हैं, डेली हमारी रूटीन है, लेकिन आपको हम ज़्यादा नहीं दे सकते। इसकी वजह ये अभी आप पिक नहीं कर सकते, आपका नॉलेज नहीं। हाँ, जब कोर्स एंड करके हम दोबारा रिवीजन पर आते हैं ना, फिर आप काफ़ी हद तक फनकार बन चुके होते हैं, आपको समझ आ चुकी होती है। फिर हम फीडर आपसे खींच लेते हैं, आपको गिलास पकड़ा देते हैं, अब पानी खुद पियो, अब दूध खुद पियो। फर्स्ट टाइम जो पहला टर्म होता है 20-25 दिन, 30 दिन, टाइम क्या है क्लास का, शायद लेक्चर निकल जाते फिर आएंगे, क्या फ़ायदा। हमें तो मसला नहीं होता, नुकसान आपका होता है।
वो बात अपनी जगह है, लेकिन क्लास का लेक्चर अपनी जगह पर है। जो चीज़ें समझानी थी वो निकल जाती है, फिर क्या करेंगे, बैठे सारी गेम लेक्चर के। यानी आपने कंप्रेसर को डायरेक्ट कैसे चलाना है आपको पता चल हुआ कि मैंने स्टार्टिंग को ज़्यादा देर सर्किट में नहीं रखना। अगर ज़्यादा देर मैं सर्किट में रखूँगा तो सारा मेरी वाइंडिंग जल जाएगा। इंजीनियरिंग के जो बेस है वो ये है, जितने दुनिया के जो निज़ाम चल रहा है सारा ड्राइंग पर चलता है। ये नहीं है मैं बिल्डिंग पहले बनाऊंगा, पूरी बिल्डिंग बना के हाँ जी अब आप बिल्डिंग बनाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। जितना भी ढांचा तैयार होता है दुनिया की किसी भी चीज़ का, सारा ड्राइंग पर, सारा लेक्चर पर होता है। आपस में मीटिंग्स होती हैं, मीटिंग्स के बाद डिसाइड किया जाता है हाँ ये ड्राइंग्स ठीक है, ये अमल ऐसे है, अमली तौर पे नहीं होता। हर काम की पहले ड्राइंग तैयार होती है। जैसे ये ड्राइंग तैयार हुई है कि आपने इसको डायरेक्ट कैसे चलाना है। अगर इस तरह आप डायरेक्ट चलाना शुरू कर दें तो फ्रिज का कंप्रेसर 20-25 हज़ार का नया कंप्रेसर आ रहा है, आप जला के साइड पर बैठे। तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि मैंने कंप्रेसर को डायरेक्ट कैसे चलाना है। एक तार मैंने कॉमन पर लगाई, एक तार मैंने रनिंग पर लगाई। रनिंग और स्टार्टिंग को आपने चंद सेकंड के लिए आपने टच दिया, हटा दिया, आपका कंप्रेसर आपको क्या कहते हैं। कंप्रेसर नहीं चला, बिलफर्ज नहीं चला। इसका मतलब है दो रीजन हैं इसके अंदर। एक रीज़न स्टार्टिंग वाइंडिंग कमज़ोर है, हीट अप हुई है। नंबर 2 रीज़न कंप्रेसर आपका स्टक है, यानी जम। समझे, यही चीज़ें आपने पिक करनी है जिस बेस पर आपने इंजीनियर बनना है, टेक्नीशियन बनना है। ये बेसें आपकी क्लियर नहीं होगी, आप सर मारते रहेंगे, जलील होते रहेंगे। इन चीज़ों को आप क्लियर दिमाग में बिठाते हैं। रोज़ाना मैं आपको कहता हूँ डेली आप प्रैक्टिकल करते हैं, थ्योरी अभी हमने की नहीं है। डेली आप प्रैक्टिकल करते हैं और हाथ से काम कर रहे हैं। हर जॉब आपके जहन में होनी चाहिए कि मेरा काम करने का तरीक़ाकार क्या है, मैं कैसे काम कर रहा हूँ। कल आपने टर्मिनल मालूम किए, आपको क्लियर हो गया कि मेरी स्टार्टिंग रनिंग कॉमन मैंने कैसे मालूम करनी है, फ्रिज की कैसे मालूम करनी है, एसी के कंप्रेसर की रनिंग स्टार्टिंग कैसे मालूम करनी है। आपने खुद की, आपको समझ आ गई। कोई मसला है तो फिर आपसे हम पूछते हैं, कोई इश्यूज़ है तो हमें बताएं, उसको हम बाद में भी सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि आपने इसे डायरेक्ट चला दिया, कंप्रेसर नहीं चला, कंप्रेसर नहीं चला। अब हमारे पास नंबर 2 पॉइंट पर हम आएंगे। अब हमारे जहन में आ गया कि इसकी स्टार्टिंग वाइंडिंग कमज़ोर है या ये जाम है। अब हम इसे टॉर्क देंगे स्टार्टिंग कैपेसिटर का, इसे हम धक्का मारेंगे स्टार्टिंग कैपेसिटर का। स्टार्टिंग कैपेसिटर ज़्यादा वोल्टेज का टॉर्क देगा, जिसकी वजह से ताकतवर मैग्नेटिक फील्ड बनेगी और आपका रूटर जो है वो मूव हो जाएगा। अब आपने दूसरी पोजीशन पे कैसे जाना है, ये पहली शक्ल बना ली, कंप्रेसर को डायरेक्ट चलाना।